नमस्ते दोस्तों, आप सभी को स्वागत है सुबह जस्ट सुबह में। आज मेरे पास है लब्धी का फिटल डॉपलर पॉकेट डिजाइन एलसीडी डिस्प्ले, एक्यूरेट टेस्ट रिजल्ट, इजी टू ऑपरेट, ये सब लिखा है। उसका प्राइस एमआरपी आप देख सकते हो 6200 रुपये है, लेकिन इसका इतना प्राइस नहीं है। ये आपको मिल जाएगा 4500 के आसपास। लब्धी कंपनी का और भी सारे कंपनी का बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, वो यहाँ पे लिखा है। ये कलर लिखा है ब्लू। तो ये चीज़ है क्या, आप देखिए यहाँ पे एक पिक्चर डाला है। औरत प्रेग्नेंट रहती है तो उसके पेट में जो बच्चे रहते हैं उसका हार्ट का साउंड सुनने के लिए ये फिटल डॉपलर लगता है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए जो बेबी का हार्ट होता है उसके साउंड को सुनने के लिए ये लगता है। तो पहले खुलने के बाद इस बॉक्स में ये सर्टिफिकेट आया है, फिटल डॉपलर क्वालिटी पास। अभी इसमें एक दो तीन रिचार्जेबल बैटरी है। अच्छा, यहाँ पे देख लीजिए प्लस माइनस का पूरा साइन दिया हुआ है, उस हिसाब से इसको लगाना है। ऑफ कर दिया। और यहाँ पे स्विच है वॉल्यूम का, प्लस माइनस, और ये है पावर बटन का। अभी इस चीज़ से क्या होगा, यहाँ पे कोई स्विच नहीं है, ये साफ है। इसको ऑन किया। अभी यहाँ पे जब भी मैं टच करूँगा तो ये साउंड करने लगेगा। तो इस चीज़ को मैं अपने हार्ट के ऊपर लगाऊंगा। इसको एक्चुअली जो प्रेग्नेंट महिला है उनके पेट में डालना है, तभी उस बेबी का साउंड मिलेगा इस चीज को लगाने से। और यहाँ पे उसके हार्ट बीट दिखाई देगा। मैं फिर से लगाऊंगा अपने हार्ट में, देखिए हार्ट का साउंड आ रहा है। तो इस तरीके से इसको यूज करना है। और यहाँ पे ये देखिए DC 1.5 वोल्ट का एक चार्जर का पॉइंट है, जो कि आप इसको यहाँ से ये लगा के चार्ज में डाल सकते हो। और साथ ही साथ यहाँ पे ऑडियो आउटपुट है, हेडफोन लगा के भी आप इसका साउंड सुन सकते हो। तो इसको प्रेस करके रखने से ये ऑफ हो जाएगा। ये ऑटो ऑफ सिस्टम नहीं है, इसको प्रेस करके ऑफ करना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर द वीडियो। थैंक यू वेरी मच। नमस्ते।